हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू श्याम खाना खजाना। आज मैं आपके सामने दो ऐसी होम रेमेडी लेके आई हूँ जिससे सर्दी, खांसी, कफ की समस्या को जो जड़ से ख़त्म कर देगा। चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। ये यहाँ पे मैंने सरसों का तेल लिया है, इसको हम गर्म होने देंगे। ये ऑयल हमारा गर्म हो गया है। यहाँ पे आपको सरसों का तेल लेना है। इसमें हम थोड़ी सा अजवाइन डालेंगे। अब इसमें जाएगा 2 लहसुन की गांठें, 2 लहसुन की कलियां डाली है मैंने इसमें, और इसको अच्छे ढंग से हम पका लेंगे। देखिए ये अच्छे से मेरा पक गया है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे। अब हम इसे बाउल में इस ढंग से छान लेंगे। ये कटोरी में मैंने तेल को छान लिया है। ये तेल आपके बच्चों के लिए सर्दियों में बहुत फायदेमंद है। आप उनको सोने से पहले छाती पे और उनकी पीठ पे ये तेल को लगा के सुलाइए, उनको ठंड का असर नहीं होएगा। आप 7 से 8 दिन तक इसको इसी ढंग से बना के रख लीजिए, और उनको लगाने से पहले हल्का सा गर्म करके उनके लगाइए, तो उनको ठंड में बहुत आराम मिलेगा, उनको ठंड का असर नहीं होएगा। हमने 1 कप पानी लिया था, इसको अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब इसमें 1 चम्मच हम कद्दूकस करा हुआ अदरक डालेंगे, थोड़े से तुलसी पत्ता डालेंगे, 3 हम इसमें इलायची डालेंगे, काली इलायची, और 3 हम इसमें लौंग डालेंगे, और अच्छे से इसको पकने देंगे। ये 1 कप हमने पानी लिया है, तब तक हम इसे पकाएंगे, तब तक ये आधा कप ना हो जाए। ये अच्छे से मेरा इसमें उबाल आ गया है, ये अच्छे से मेरा पक गया है। अब इसे हम कप में करके छान लेंगे। ये हमने इसको छान लिया है। इसको आप सुबह सुबह मॉर्निंग में लीजिए, इससे आपको बहुत खांसी जुकाम में राहत मिलेगी। खांसी जुकाम आपका जड़ से ख़त्म हो जाएगा।